हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। देखिए ये मैकबेरी एक्सटी है। ये कफ रिलीफ के लिए है। ये बहुत अच्छी दवा है। ये मैक्लोज कंपनी का ये, और शुगर फ्री भी है ये। ये स्ट्रॉबेरी फ्लावर है इसमें। ये बलगम वाली जो खांसी होती है उसी में ये काम करता है। टर्बोटालिन सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, मेंथोल, बहुत सारा इसमें ये है। ये बलगम जो इसका निकलता है उसको निकाल करके साफ़ करके खांसी को क्लियर कर देता है ये। इसका कीमत जो है 130 रुपया है। बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। इसी तरह से इसका बहुत रेंज आते हैं। LS है, DX है, सिर्फ मैकबेरी भी है। इसी तरह से ये मैकबेरी XT है। ये बलगम वाली खांसी को तुरंत रिलीफ देता है। ये स्ट्रॉबेरी फ्लावर में है ये। थैंक यू गाइस। इसी तरह से मेरे वीडियो को देखने के लिए कमेंट करें। थैंक यू।